ख्वाजा नाफे ये भी है अपने कोच माइक हैसन की नजर के अंदर, क्योंकि ख्वाजा नाफे के अंदर भी गैर मामूली टैलेंट है और जिस अंदाज से वो बैटिंग करता है, जिस तरह से उसे एक आध मौका मिला है क्वेटा ग्लैडिएटर्स की जानब से, जिस तरह से उसने अपनी पावर शो की है, जिस तरह से अपने स्किल शो किए हैं, वो अपने कोच माइक हैसन को भागे हुए हैं और टाइम बिताया है ख्वाजा नाफे के साथ। आप चेक कर लें कि पाकिस्तान की जो ओपन की रेस है, चाहे ओडीआई ले लें चाहे T20 ले लें, फखर जमान है, साइम अयूब है, फिर ख्वाजा नाफे है, फिर उसके बाद साहिबजादा फरहान है। यानी कि इस तरह के बच्चे हैं जो कि जान लड़ा सकते हैं और पाकिस्तान के पास ऑप्शन ही ऑप्शन है। तो वहां पर ख्वाजा नाफे के ऊपर जो माइक हैसन की नजर है ये कुछ बतलाती है कि आने वाले कुछ दिनों में ख्वाजा नाफे भी पाकिस्तान के लिए खेलता हुआ नजर आएगा। तो वेल डन बच्चे, जिस तरह का इसके पास टैलेंट है, जिस तरह का ये जिस अंदाज से ये खेलता है, तो वेल डन ख्वाजा नाफे, बेस्ट ऑफ लक। पाकिस्तान का नाम रोशन करो, पाकिस्तानी अवाम तुम्हारे साथ है।
बॉलर भी इस इधर ज़्यादातर वो बॉलर ही बीच में खड़ा रहता है, बिल्कुल सेंटर में आ जाता है। मुझे उसमें रखना था, तुमने कुछ रखा तो बाहर रखना है। नहीं अंदर से यहाँ पे भी आप नहीं बना सकते हैं, हमारे डिपार्टमेंट के बगैर आप नहीं बना सकते, बंद कर सकते बंद कर दें यहाँ पे, या इस तरह नहीं होता है। आपको अगर बनानी है तो हमारे जो ना डिपार्टमेंट मीडिया वालों के साथ कुछ पिकअप में थोड़ा सा आगे जाएंगे, रिपोर्टर बैठे हैं, मना कर जी हम तो चले जाएंगे, जो पिकअप में बैठे हुए हैं ना मैं मना कर देता हूँ। हाँ मैं जाएंगे।